बताएंगे कहाँ मसला है, कहाँ दर्द है। पाँव में जोड़ लो और कहीं भी नहीं, कब से था? 2-2.5 महीने या साल से धीरे धीरे तो नहीं होंगे। एक्सरे करवाया, फ्रैक्चर तो नहीं है? फ्रैक्चर है तो एडजस्टमेंट नहीं निकला था, जोड़ निकला, टूटा तो नहीं? नहीं टूटा तो देखो नहीं टूटा नहीं। टूटा नहीं है। चलो हाँ तो मैं तो कौन सा पाँव है? सारू दर्द करो, टांगे दर्द करो, सारू दर्द करो, टांगे कौन से पाँव में है? इसमें उल्टा लेटो। किस जगह पे दर्द होता है? ये जोड़ में उल्टा लेटो बेटा, सारू दर्द करो, इससे उल्टा लेटो। ये वाला है, ये वाला ढीला छोड़ो पाँव। इस टाइम जरा चलो चलो ठीक है। लेकिन इसमें कोई मसला नहीं, क्योंकि ये मैं खुद भी बहुत ज़्यादा काम ले थोड़ी देर बाद फिर वही ठीक हो जाए। वो डिस्लोकेट हुआ है ना, पूरी तरह से हुआ है ना, ठीक है, इंशाल्लाह।